नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल। आज बहुत टाइम के बाद रिकॉर्डिंग फिर से शुरू की है। वॉइस पूरा बहुत टाइम के बाद इश्यूज़ के बाद, और ये गाना जब मैं सडनली मेरे दिमाग में इसलिए आया कि इस गाने के साथ एक पास्ट मेमोरी जुड़ी हुई है जो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। ये गाना मैं जब बहुत छोटी थी तो ये गाना हम पापा और मैंने दोनों ने एक कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट किया था ऑफिसर्स क्लब में, और हर एक एज ग्रुप वाइज वो कॉम्पिटिशन था। अपने अपने एज के हिसाब से हम गाना सिलेक्ट किए थे, तो पापा और मैंने दोनों ने पार्टिसिपेशन उस कॉम्पिटिशन में किया था। तो मैंने पापा को उस टाइम पर हमेशा बोलती थी कि पापा प्लीज़ आप पार्टिसिपेशन मत करो जब मैं गाना गाती हूँ, तो क्योंकि मेरी फ्रेंड्स लोग बहुत होते हैं वहाँ पे, नोन पर्सन्स होते हैं, और कुछ अब गड़बड़ गाया तो पता नहीं बवाल हो जाएगा, तो आप प्लीज़ मत गाओ, आप कभी और किसी टाइम पर गा लेना। लेकिन पापा ने बोला तुम्हारा एज के तुम अपने गाओ, मैं अपना एज के हिसाब से मैं गाऊँगा जो भी है। तो मैंने अपना गाना सिलेक्ट किया था और उन्होंने ये गाना छूने रहे तो नाजुक होठों को सिलेक्ट किया था। और आयरनी के लिए ऐसा हुआ कि वो उस कॉम्पिटिशन में पापा विनर हुए, तो उस दिमाग में जब हम ये गाना आया था तो वो मुझे मेमोरीज एकदम सडनली वापस आ गई थी। तो सोचा आपको साथ ये शेयर करूँ। ये गाना बहुत ही मीठा गाना है, और इस गाने की जो धुन है, जो लिरिक्स है, जो वर्डिंग्स और म्यूज़िक है, इतने प्यार से, इतनी मधोश से गाना हुआ है कि मैं सोची कि बहुत टाइम के जब बाद में रिकॉर्डिंग कर रही हूँ तो सोची आपके साथ ये गाना पहले शेयर कर दूँ। आपको आशा करती हूँ आपको अच्छा लगे, और प्लीज़ आपके फीडबैक हमेशा मुझे सहायता करती है। प्लीज़ राइट इन माई कमेंट सेक्शन। थैंक यू फॉर वॉचिंग। नाजुक होठों को कुछ और नहीं है जाम है, छू लेने दो नाजुक होठों को कुछ और नहीं है जाम है, कुदरत ने जो हमको बख्शा है वो सबसे हसीन इनाम। नाजुक हो
होठों को कुछ और नहीं है, जाम है छू लेने दो नाजुक हो।